हाय हेलो नमस्ते। आज हम बनाएंगे सूप जो सर्दियों में बच्चों के लिए बहुत ही लाभदायक है। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सूप बनाने के लिए मैंने लिए गाजर, विंग्स, चुकंदर, सलगम, टमाटर, ब्रोकली और लौकी और धनिया। अब हम इन सबको मैंने आधे आधे पीस में लिया है, जैसे कि 2 विंग्स लिए और हल्का सा नमक और काली मिर्च का पाउडर और अमूल बटर। अब हम गैस पर कुकर रखकर हम थोड़ा सा बटर डाल देंगे। बटर गरम हो रहा है, धीरे धीरे हम उसको पूरा अच्छे से कुकर में फैला देंगे और फिर हम अपनी सारी सब्जियां धीरे धीरे ऐड कर देंगे। गाजर, विंग्स, तो हम धीरे धीरे सारा चला के सारी सब्जियां इसमें ऐड कर देंगे। मैंने थोड़ी थोड़ी मात्रा में ली है, जैसा मेरा बेबी खाता है उसी हिसाब से। ये सारी सब्जियां मिला के एक बड़ी कटोरी हुई थी और हम इसमें जब पानी डाल देंगे तो जो सूप निकलेगा इसे, और इसमें नमक हल्का सा डाला है और ब्लैक पेपर डाला है और हम पानी ऐड कर देंगे। मैंने इसमें 2 गिलास पानी ऐड करा है क्योंकि हमारी सब्जियां अच्छे से पक जाए ताकि बेबी को नुकसान ना करे। अब हम कुकर का ढक्कन लगा देंगे और सीटी आने का वेट करेंगे। कम से कम हम इसमें 7 सीटी आने देंगे, एक तेज़ फ्लेम पे और बाकी लो फ्लेम पे आने देंगे ताकि हमारी सारी सब्जियां अच्छे से पक जाएं। और सीटी आ रही है, जब हमारी पूरी 7 सीटी हो जाएगी तब हम कुकर खोल कर देखेंगे कि हमारी सब्ज़ी पकी है कि नहीं। तो चलिए हम कुकर खोलते हैं। देखो, एक स्पून से हम इसको चेक करेंगे हमारी सब्जियां पक गई हैं या नहीं। तो स्पून से ऐसे चेक कर लेना, अगर सब्ज़ी पक गई है तभी फिर आगे कुछ काम करना, नहीं तो फिर इसे और पका लेना। नहीं, किसी को भी बड़े भी पिए पेट में फिर दर्द हो सकता है, हम तो पचा लेंगे, बच्चे थोड़ी। तो हम इसको मिक्सी ग्राइंडर में पीस लेंगे। देखिए कितना स्मूथ पेस्ट बना है और इसे हम धनिया डालकर अच्छे से सजा देंगे और बच्चे को सर्व कर देंगे। कितना ही आसान है सूप बनाना। थैंक यू सो मच। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें।